गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज के ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज के दिन की शुरुआत वंदे भारत ट्रेन के जाने के बाद हमारे स्टेशन पे आज आ गई है यूनिमेट मशीन। इस मशीन का काम होता है कि जो रेलवे ट्रैक हैं उसको सही करना। आप देख पा रहे हो इस मशीन से जितनी फुर्ती से जितना ही तेजी से ये काम कर रही है। इस मशीन में डोर के अंदर ऑपरेटर बैठता है और यहीं से ऑपरेट होती हैं और अपना काम फुर्ती से ट्रैक को सही करते हुए आगे बढ़ती रहती हैं। और यह इतने में आ गई है मालगाड़ी। गुजरने के बाद हमारा काम समाप्त।